हाय फ्रेंड्स, आप सब कैसे हो। माई सेल्फ वी के गौतम एज ए फार्मासिस्ट। और मैं भी ओके लाइफ केयर कंपनी के प्रोडक्ट पर काम कर रहा हूँ। और जिन लोगों को भी दिया है मैंने, उनसे काफ़ी अच्छा मुझे फीडबैक मिला है। और मैं जो आज का मौसम चल रहा है, इसमें लोग बाग सर्दी खांसी जुकाम से बहुत ज़्यादा परेशान है। और ज़्यादातर देखा जाए तो खांसी लोगों को ज़्यादा प्रभावित कर रही है। इसी के ऊपर मैंने एक वीडियो बनाने की सोची है। ओको लाइफ केयर में एक कफ फाइटर नाम से सिरप आती है, जिसका बहुत अच्छा रिजल्ट है। यदि आप भी परेशान हो और आपने बहुत सिरप लिए हैं, लेकिन मार्केट से बहुत सारे सिरप ले, लेकिन आपको कोई बेनिफिट नहीं है, तो आप कफ फाइटर ले। बच्चे के लिए अलग डोज है और एडल्ट के लिए अलग डोज है। यदि आप बच्चों को दे रहे हैं 5 साल से अबव है, तो उसे 5-5 ml 2 टाइम विद वार्म वाटर के साथ। यदि एडल्ट है तो आप 10-10 ml 3 टाइम्स विद वार्म वाटर के साथ। मैं आपको दिखा देता हूँ कि कफ फाइटर ये कफ फाइटर सिरप है, प्योर आयुर्वेदिक है। तो आप भी ले सकते हो। इसमें कोई केमिकल इंक्लूड नहीं है और नहीं इसका कोई साइड इफ़ेक्ट है। ये आयुर्वेदिक मेडिसिन है और इसका काफ़ी अच्छा रिजल्ट है। तो आज के लिए बस इतना ही। धन्यवाद। और ज़्यादा जानकारी के लिए डिस्क्रिप्शन में आपको नंबर मिल जाएगा, आप वहाँ से व्हाट्सअप भी कर सकते हो और मैसेज भी छोड़ सकते हो। थैंक यू।